हेलो दोस्तों, मैं शिवशंकर कुमार बोल रहा हूँ। ये मेरे पास ये एफ&डी का एक 8000 यू होम थिएटर बनने के लिए आया है। ये इसका मॉडल नंबर है। इसमें प्रॉब्लम है, ऑक्स पर ये नहीं बजता है। बाकी आपको एफएम वगैरह ये सब बजता है। ये इसका मॉडल है, ये आप देख सकते हैं आगे से भी। ये इसका मॉडल नंबर है। 8000 यू मॉडल है। इसका डिस्प्ले है, ये बास स्टेबल है, स्टैंड बाई है, साउंड इनपुट। ये एफएम बज रहा है लेकिन ऑक्स ये काम नहीं कर रहा है, तो मैं अभी इसे रिपेयर करता हूँ खोल के। मैंने इसे लाइन दे दिया है दोस्तों, सेट खुला हुआ है, मैंने लाइन दे दिया है। ये देखिए इसमें से एफएम बज रहा है और ये देखिए एफएम मोड में ही है। ये देखिए 98.3 मेगाहर्ट्ज़ है बता रहा है। हाँ, और मैं इसे इनपुट चेंज कर देता हूँ। ये ऑक्स है, तो ऑक्स लिखा हुआ है और मैं इसका वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ। और मैं इसे भी ग्रिड देता हूँ ऑक्स पर। यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, देखिए ऑक्स लिखा हुआ है। यहाँ पर आवाज़ आ रहा है और यहाँ भी आ रहा है, देखिए। और कस्टमर का कहना है कि मेरे ऑक्स पे नहीं बज रहा है, तो मैं इस पर ग्रिड आ रहा है दोस्तों, कोई बात नहीं है। मैं इसे केबल पे जोड़ देता हूँ। ये देखो दोस्तों, मैंने ऑक्स पे लगाया है, ये ऑक्स पे बज रहा है। मैं इसका आपको आवाज़ सुनाता हूँ। देखिए ऑक्स में तो आवाज़ आ रहा है। कस्टमर का कहना था कि ऑक्स में ही बजता ही नहीं है, लेकिन मेरे पास तो ये बज रहा है। तो हो सकता है ये सॉकेट का प्रॉब्लम होगा, तो मैं ये सॉकेट चेंज कर देता हूँ, या फिर इसका ये जैक का प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ तो सही बज रहा है। ये इसका पावर सप्लाई है, आपको इसका पावर सप्लाई, ये इसका पावर सप्लाई है दोस्तों, एसएमपीएस पावर सप्लाई है। और ये इसका मदरबोर्ड हो गया, जिसमें यहाँ पर ये देखिए 2323 लगा हुआ है। और ये PT 2258, और ये देखिए ये एफएम के लिए IC लगा हुआ है। हमारे वो सिस्टम के लिए IC लगाया है। बाकी सारे 2030 है, 2030 और ऊपर के लिए 2050 लगा हुआ है। मैं इसका सॉकेट चेंज कर देता हूँ, हो सकता है उसके कारण वहाँ ना बचता हो। मैंने इसका सॉकेट देखिए दोस्तों सारा का सारा नया लगा दिया है। ये इसका पुराना सॉकेट है जो मैंने निकाला है। ये देखिए पूरी तरह से ख़राब हो चुका था, इसके कारण ग्राउंड नहीं लेगा सॉकेट से, इनपुट से, तो वो बजेगा भी नहीं। तो मैंने सारे सॉकेट को नया चेंज कर दिया है। तो मैं आपको इसका आवाज़ सुनाता हूँ एक बार। मैं देखिए अभी मैं आपको ग्रिड सुना रहा हूँ। मैं ये ऑक्स पे देखिए, ये पिन में ऑक्स पे घुसाऊँगा और ये देखिए यहाँ से आपको स्पीकर से आवाज़ आ रहा है दोस्तों। ये इससे नहीं बजेगा, इस पे देने को ये आवाज़ आ रहा है मेरा। ऐसे मैं आपको इधर से भी दिखा देता हूँ। मैंने नया सॉकेट 2 पीस लगा दिया है और मैं इसे कवर कर देता हूँ कि यहाँ से एयर लीक ना करे। एयर लीक करेगा तो इसमें से फड़फड़ाने की आवाज़ आने लगेगी एयर से जब बजेगा तो। और इसका ऑन ऑफ स्विच भी ख़राब है, देखिए ऑफ़ नहीं हो रहा है। मैं दाब रहा हूँ तो ये डायरेक्ट ऑन ही है। मैं ये भी चेंज कर देता हूँ और सेट मेरा बिल्कुल ओके है। ये दोस्तों मेरा ये सेट कंप्लीट हो गया है, मैंने इसे टाइट कर दिया है। मॉडल 8000 यू। मैंने सारा सॉकेट चेंज और ये ऑन ऑफ बटन भी चेंज कर दिया मैंने। ये ऑन ऑफ बटन जो ऑफ होता ही नहीं था, सिर्फ ऑन ही में ही था, डबल क्लिक था, तो मैंने इसे चेंज कर दिया। और ये मेरा IC सॉकेट, ये दोनों चेंज हो गया। सेट मेरा बिल्कुल हो गया दोस्तों ओके। आवाज़ सुन सकते हैं, मॉडल नंबर देख सकते हैं फिर से एक बार। 8000 यू एफ&डी। प्रॉब्लम ऑक्सिलरी में नहीं बज रहा था, बाकी कस्टमर का FM वगैरह सारा बज रहा था। मैंने सॉकेट चेंज किया, सेट मेरा ओके हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़
लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा दोस्तों को, और नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा दोस्तों, कि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। थैंक यू।